नमस्कार, जय श्री राम गाइस। इंजन में स्लो और बोरिंग का काम करते हुए आप देख रहे हैं कि ये स्लो निकाल रहा है। इंजन में जहाँ पिस्टन लगे होते हैं अपने देख सकते हैं आप लोग। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद। वीडियो को